3, 2 and 1। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल एंड वेलकम बैक टू द अनोदर वीडियो। तो दोस्तों, आज मैं आपके लेकर आया हूँ एक ऐसी वीडियो जो मेरे चैनल पे मैंने आज तक नहीं बनाई है। ये एक टैग वीडियो भी नहीं है, एक व्लॉग वीडियो भी नहीं है। ये है एक एक्सपेरिमेंट वीडियो जिसमें आज हम एक्सपेरिमेंट करेंगे मेरे एक गैजेट के साथ, जो मैं आपको दिखाता हूँ वो है। तो दोस्तों, ये है वो गैजेट जिसके साथ हम आज करने वाले एक्सपेरिमेंट। ये है गोनोस्प्ले का एक्शन कैमरा। तो इसको मैं डालने वाला हूँ वॉशिंग मशीन में और हम वॉशिंग मशीन को चलाने वाले हैं। तो देखेंगे कि ये वॉशिंग मशीन में जब मैं इसको घुमाऊंगा तो ये जी पाएगा या नहीं। और ये रहा हमारा एक्शन कैमरा। तो अब इसको डालने वाले हैं हम इसमें और मशीन को चलाएंगे फिर। तो मैं पहले इस कैमरे को चालू कर लेता हूँ। तो ये चालू हो गया है। और हम इसमें अब रिकॉर्डिंग चालू कर देंगे। पहले मैं इसको सेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये कैमरा पूरा फुल वर्किंग में है और आपके सामने ही है जो कुछ भी है। तो मैं इसको अब इसमें रिकॉर्डिंग चालू कर देता हूँ। और आप देख सकते हैं ये रिकॉर्डिंग इसमें चालू हो गई है। तो मैं एक बार इसको साइड में रखता हूँ और पहले मशीन को चालू करते हैं। तो मैं यहाँ से चालू करता हूँ इसको। आप देख सकते हैं चालू हो गई है। तो अब मैं इसको डालने वाला हूँ इसमें। तो 3, 2 and 1। तो अब ये इसको हम घुमाते हैं। तो अब इसको और थोड़ा सा घुमा के देखते हैं ये सरवाइव कर पाता है या नहीं। तो दोस्तों, देखते हैं कि ये अभी तक चालू है। तो ये अभी तक चालू है जैसा कि आप देख सकते हैं और इसमें रिकॉर्डिंग भी चालू है। तो अब हम इसको बाहर निकालते हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें अभी तक बिल्कुल रिकॉर्डिंग चालू है और अभी तक पानी इसके अंदर नहीं गया है। मैं देखना चाहता था कि अगर इसको ये घूमेगा तो ये सरवाइव कर पाएगा या नहीं। तो ये सरवाइव कर पाया है और आप देख सकते हैं अभी तक इसमें रिकॉर्डिंग चालू है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने अभी इसकी वाटरप्रूफ हाउसिंग से इसको बाहर निकाला है। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ड्राई है, इस पर बिल्कुल ही पानी नहीं लगा है। तो दोस्तों, इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। मैं आशा करता हूँ आपसे दोबारा मिलूंगा ऐसी किसी एक नई वीडियो में। तो अगर आपने मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो आईडी आ रही होगी नीचे, जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको अच्छी लगी है तो, और मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे लाल कलर का बटन को काला कर दीजिए। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। बाय।